बनीखेत सुंडला बाया चौहड़ा सड़क पर छाना मोड़ के पास गत रात 12 बजे से एक ट्रक के फंस जाने से दोनों ओर से आ रहे वाहनों की लंबी लंबी कतारें लगी, जिससे लोगों को अपने गंतव्य तक पहुंचने के लिए काफी इंतजार करना पड़ा और बड़ी मशक्कत के बाद ट्रक को 9 बजे सुबह वहां से हटाया गया। तब जाकर लोगों ने राहत की सांस ली। बताते चले, यहाँ भारी बारिश से लगभग 1 साल से रास्ता अवरुद्ध है और निर्माण कार्य चल रहा है, जिससे आए दिन भारी भरकम वाहन यहाँ फंस जाते हैं। कई बार ऐसी दिक्कतें पहले भी आ चुकी हैं। लोगों की प्रशासन से मांग है कि जब तक सही तरीके से सड़क दुरुस्त नहीं होती, यहाँ से भारी भरकम वाहनों को न जाने दिया जाए। PLTV के लिए सलूनी से उत्तम सूर्यवंशी की रिपोर्ट।